हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प में। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे। माय डियर मॉम, जैसे कि मैं हमेशा आपके लिए यूज़फुल वीडियो लाने की कोशिश करती हूँ। मेरी यही कोशिश रहती है कि जो भी वीडियो हो वो आपके लिए यूज़फुल रहे। तो आज भी आप जानती हैं कि सर्दियाँ हैं, सर्दियों में बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा और ये चीज़ें स्टार्ट हो गई हैं और आई थिंक ये विंटर सीजन के एंड तक रहेंगी। ठीक है, होएंगी, ख़त्म होंगी, लेकिन हमें कुछ ऐसी चीज़ें ट्राई करते रहना है घर में जिससे कि अगर ये प्रॉब्लम आपके बच्चे को हो रही है तो ईजी वे में आप उसको किस तरीके से शॉर्ट आउट कर सकती हैं। अब बात आती है, जैसे अगर बच्चे को खांसी हो रही है, कफिंग कर रहा है बार बार, और कफ जब स्टार्ट होता है, जुकाम जब होता है, तो नाक में म्यूकस और ये छाती में बच्चे के में कफ जमा हो जाता है, जो कि बहुत परेशानी देता है निकलने में। इजी वे में वो नहीं निकल पाता है। ठीक है, तो जो मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि इस कंडीशन में अगर बच्चे को खांसी है या चेस्ट में कफ जमा हो गया है और जुखाम है, तो आप अपने बेबी को किस तरीके का दूध पिला रही हैं। ठीक है, देखिए, दूध हर बच्चा पीता है, हर इंसान दूध पीता है, आपका बच्चा भी दूध पीता है। तो लेकिन दूध को हम किस तरीके से बच्चे को बनाकर पिलाएं जिससे कि उसको सर्दी खांसी में भी राहत मिले। कहते हैं कि अगर सर्दी खांसी बच्चे को हो रही है तो बच्चे को एकदम प्लेन दूध नहीं देते, मीन्स जिस वे में वो डेली पी रहा है वैसा दूध, सादा दूध नहीं देती, थोड़ा सा उसको डिफरेंट बनाकर देती हैं जिससे कि बच्चे की सर्दी खांसी में राहत मिले और जुकाम ज़्यादा बिगड़े ना। क्योंकि सादा दूध देने से जो बच्चे का जुकाम है, कोल्ड है, वो और ज़्यादा बिगड़ जाता है। इसलिए आप प्लेन दूध ना देकर उसको थोड़ा सा चेंज करके बच्चे को दें जिससे कि वो दूध बच्चे के जुकाम को नहीं बिगाड़ेगा और जो जुकाम हो रखा है वो भी उसका आसानी से ठीक हो जाएगा। तो चलिए बात करते हैं आपको किस तरीके से दूध प्रिपेयर करके देना है। जो मैं आपको प्रोसेस बता रही हूँ वो आपको डेली ऐसे नहीं देना है। सिर्फ अगर अब बच्चे को जुकाम है, सर्दी है, खांसी है, उसी टाइम में ये दूध आपको अपने बच्चे को पिलाना है। मैं जब मेरे बच्चे को जुकाम हो जाता है और अभी रिसेंटली उसे हो रखा है लेकिन हाँ ठीक होने वाला है, तो मैं उसको इसी तरीके से दूध बनाकर डेली देती हूँ। तो आप भी इसी तरीके से उसे प्लेन दूध ना देकर इस तरीके से जो मैं प्रोसेस आपको बताने वाली हूँ वैसे दूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, ये मैंने क्या क्या लिया हुआ है। जितना दूध मेरी बेबी पीती है उतना दूध मैंने ग्लास में ले लिया है। आप भी सिर्फ उतना ही दूध लें जितना आपका बच्चा पीता है। ये मैंने यहाँ पर कुछ तुलसी के पत्ते, लौंग और अदरक के पीसेस लिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, जो कि मैं इस दूध में ऐड करने वाली हूँ। अब मैं आपको बताऊँगी कि इसमें और क्या चीज़ डालेंगे। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी है तो पिसी हुई चीनी यूज़ करें, बेटर रहेगा, या फिर साबुत चीनी ले सकते हैं। ये देखिए फ्राइंग पैन जिसमें कि मैंने अभी रिसेंटली अपनी फैमिली के लिए चाय बनाई हुई थी। अब इसी चाय की पत्ती में मैं अपनी बेबी के लिए जो दूध बनाऊंगी वही दूध में इसमें ऐड कर दूंगी। ठीक है, आपको क्या करना है, फ्रेश चाय की पत्ती नहीं लेनी है। जिस चाय की पत्ती में आप अपने लिए चाय बना रहे हो उसी में बच्चे का दूध तैयार करें। ठीक है, या फिर अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो दूध जो लें उसमें थोड़ी सी ही फ्रेश चाय की पत्ती डालें, अदरवाइज़ आप अवॉइड करें। जिस चाय की पत्ती में आप अपने लिए दूध बना रहे हैं वही यूज़ करें। अब मैंने गैस ऑन कर दिया है, एक्सटेंशन। अब मैं क्या करने वाली हूँ, मैं ये सारी चीज़ें जो मैंने ली हुई हैं उनको अच्छे से पीस लूँगी, कूट लूँगी। मैं इनको पत्तियाँ ले ली हैं ये मैंने जितनी भी। अदरक की मैंने 2 स्लाइसेस लिए हैं क्योंकि थोड़ा दूध है तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर ज़्यादा आप अदरक लोगे तो फट जाएगा, थोड़ा ही लेना है। और ये 3-4 लौंग आपको ले लेनी है। ठीक है, ध्यान रखिए थोड़ी थोड़ी मात्रा लेनी है, ऐसा नहीं कि बहुत सारा लेना है। ठीक है, 3-4 लौंग ले ली, पत्तियाँ ले ली और 2 स्लाइस मैंने अदरक की कटी हुई ले ली, मैंने आपको दिखा दिए हैं। ठीक है, अब थोड़ी सी दूध में मैंने चीनी ऐड कर दी है। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी है तो आप वो यूज़ करें, वो ज़्यादा बेटर है। मेरे पास नहीं थी तो मैंने साबुत चीनी यूज़ कर ली। और अच्छे से लौंग, तुलसी और जो अदरक है वो कूट लें जिससे कि उनका अर्क अच्छे से निकल जाए, उनका जो रस है वो अच्छे से निकल जाए। और कूटने के बाद आपको ये उसी दूध में डाल देना है। ठीक है, इस तरीके से आप
सारा उसमें ये डाल दो। देखिए कुट चुका है अच्छे से, ये इसमें डाल दे। अच्छे से पिस जाना चाहिए, कुट जाना चाहिए ये, ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो और इसका जो रस है वो आपके बच्चे की दूध में आ जाना चाहिए। अभी आ गया। अब इसको अच्छे से आप बॉयल कर लीजिए, ठीक है। इसी तरीके से आप बॉयल करिए। आपने देखा मैंने पानी में दूध में बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड किया, ये कंप्लीट दूध है, तो आपको कंप्लीट दूध लेना है और इसमें ये सारी चीज़ें कूट के डाल देनी है। हल्का सा स्वीटनेस के लिए उसमें आप चीनी डाल देंगे, ठीक। अगर छोटा बच्चा है तो चीनी की मात्रा कम रखनी है, बड़ा बच्चा है तो थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हैं, अदरवाइज़ कम ही रख के, मैंने कम ही डाली थी क्योंकि मेरी बच्ची जो 2 साल की होने वाली है, तो इतनी चीनी मैं उसको दे सकती हूँ, इसमें कोई ऐसे डेंजर वाली बात नहीं है। लेकिन छोटा बच्चा है 1 साल से नीचे, तो आप चीनी थोड़ा कम डालें और कोशिश करें कि पिसी हुई चीनी लें, जिसको हम आम भाषा में बूरा बोलते हैं, वो ले लें, ठीक है। तो इस तरीके से जब भी अच्छे से बॉयल हो जाए दूध और इसका जो हमने अदरक है, तुलसी के पत्ते और लौंग को कूट लिया है, उसका सारा असर हमारे दूध में आ जाना चाहिए, ठीक है। अगर आप चाय की पत्ती नहीं लोगे या डायरेक्ट इसी तरह से दूध में डाल दोगे तो दूध के फटने के चांसेस रह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप चाय की पत्ती जो कि आपकी ऑलरेडी यूज़ की हुई है वो आप लें और अच्छे से बॉयल कर लें। और इस तरीके से देखिए मैंने बॉयल कर लिया, अब मैं इसको स्टेन करने वाली हूँ, छानने वाली हूँ। अब इसको आप अच्छे से छान लें गिलास में। फिर बच्चे को आप हल्का निवाया, बहुत गर्म आपको बेबी को नहीं देना है क्योंकि मुंह जल जाएगा, हल्का निवाया ठंडा करके दें, ठीक है। देखिए इसमें अदरक है, लौंग है, इस चाय की पत्ती में मिक्स है, वो अच्छे से आप छन्नी के ऊपर रख लें और प्रेस करके इसका जो है निकाल लें, ठीक है। इसके अलावा अगर आपका बच्चा बॉटल से दूध पीता है तो इस दूध को आप बॉटल में डाल लीजिए हल्का ठंडा करके, या फिर गिलास से डायरेक्ट पी सकता है तो आप गिलास से डायरेक्ट बेबी को दे सकते हैं। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने दूध तैयार कर लिया है और इसी तरीके का दूध मैं अपने बच्चे को हमेशा, जब उसको सर्दी हो जाती है, कफ होता है, खांसी होती है, तो मैं ऐसा ही दूध अपने बच्चे को पिलाती हूँ, ठीक है। तो ये दूध मैंने तैयार कर लिया अपनी बच्ची के लिए। तो माय डियर मॉम्स, आपने देखा मैंने किस तरीके से दूध अपनी बच्ची के लिए बनाया। तो ऐसा ही दूध अगर बच्ची को सर्दी खांसी जुकाम हो रखा है तो आप उसको दे सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। चाय की पत्ती का आपको ध्यान रखना है कि जिस चाय में चाय की पत्ती से आप अपने लिए चाय बना रहे हो उसी में अपनी बच्ची का तैयार करें। सपोज़ आप अगर चाय नहीं पी रही तब आप क्या करें, तब आप क्या कर सकते हैं कि दूध में हल्की सी बिल्कुल लिटिल अमाउंट में आपको उसमें डालना है, चाय की पत्ती बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है, और इस तरीके से आप अदरक, लौंग और तुलसी की पत्ती कूट के डाल दें, ठीक है। ये भी आप कम ही रख के, ज़्यादा अगर आप डाल दोगे तो जो दूध का टेस्ट है बिल्कुल स्पाइसी और मिर्ची मिर्ची सी लगेगी बच्चों को, तो वो पी नहीं पाएगा। इस दूध से पीने से बच्चे की खांसी में राहत मिलेगी और जो कफ बच्चे के जमा है वो भी आराम से निकल जाएगा, क्योंकि सादा दूध देने से बच्चे का जुकाम और बिगड़ता है। इसलिए आप इस तरीके का दूध बना कर दें, ये काफ़ी अच्छा रहता है बच्चे के लिए, ठीक है। तो आई होप माय डियर मॉम्स, अगर ये आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसी वीडियो लगी, और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसी तरीके से मैं और भी वीडियो आपके लिए सर्दी से रिलेटेड लेकर आती रहूँगी, ठीक है। तो आप मेरे को प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके बच्चे को क्या प्रॉब्लम हो रही है सर्दी में, तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपको और बेटर वीडियो ला के दूँ जो कि आपको हेल्प करें, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।